इसी माल का हालत है। टाटा का ईमो चेक, ये है कस्टमर का ईमो, ये है न्यू ईमो। इसको चेक करेंगे स्मार्ट कैन सॉल्यूशन से। और ईमो ख़राब है, मेन किया, इग्निशन दिया, लाइट नहीं आया, ईमो प्रॉब्लम। और एक अपना है, इसको चेक किया, मेन लाइट ब्लिंक, इग्निशन लाइट खड़ा, ये ईमो ओके है।